तुलसी के पत्तों के साथ 4 भुनी लौंग चबाने से आपकी खांसी चली जाएगी। सांस की बीमारी में अगर आप तुलसी के पत्ते काले नमक के साथ मुंह में रखते हैं तो इससे आपको आराम मिलेगा। कम से कम 10 से 12 तुलसी के पत्ते की चाय बनाकर पीने से खांसी, जुकाम और बुखार तक ठीक हो जाता है। तुलसी की पत्तियों को अगर आप आग पर सेक कर उसे नमक के साथ खाते हैं तो उससे खराब गला भी ठीक हो जाता है। इसके अलावा कई शोधों में तुलसी के बीज को कैंसर के इलाज में मददगार माना गया है।